बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक खलीज बंगाल में बनने वाला हवा का कम दबाव इस वक्त वस्ती इंडिया में मौजूद है, जो वस्ती इंडिया और इंडियन पंजाब में अक्सर मकामात पर मूसलाधार बारिशों का बाइस बन रहा है। मगरबी हवाओं की शिद्दत के बाइस ये कम दबाव पाकिस्तान में बराह रास्त दाखिल नहीं होगा, ताहम आज रात और कल जनूबी कश्मीर और गुजरांवाला डिवीज़न के बाज़ मशरक़ी इलाकों में ये मूसलाधार बारिशों का बाइस बन सकता है। मानसून हवाएं आज रात और कल मुल्क के बलाई इलाकों में अच्छी शिद्दत के साथ दाखिल होंगी, जिसके बायस आइंदा 24 से 36 घंटों के दौरान इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, बलाई और वस्ती पंजाब में कहीं कहीं तेज़ आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान गुजरांवाला, गुजरात, सियालकोट, नारोवाल, लाहौर, कसूर, शेखुपुरा, मंडी बहाउद्दीन, जेहलम, खारियाँ, कश्मीर में बिम्बर, कोटली और मीरपुर के इलाकों में मूसलाधार बारिश हो सकती है। मुल्क के जनूबी इलाकों में मौसम बदस्तूर खुश्क रहेगा। बारिशों का नया और ताकतवर सिलसिला अगले हफ्ते के आखिर में मुल्क में दाखिल होगा, जो बलाई पंजाब, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के अक्सर, जबकि जनूबी और वस्ती पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान में कहीं कहीं ज़बरदस्त बारिशों का बाइस बनेगा इंशाअल्लाह। मौसम की मज़ीद अपडेट्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर दें। अल्लाह हाफिज़।